Hello, and assalamu alaikum to all of the people jo ke live hai hamare sath. As you know that my name is Syed, Naveed and I'm expert in sales. How to get the orders on Fiverr. Jin logon ke paas orders nahi aa rahe unke jo issues hain aur kya kya problems wo log face karte hain usko hum log yahan par discuss karte hain. وعلیکم السلام عدنان احمد اسامہ مبین سہیل انجم اینڈ آل دا پیپل جو کہ پرانے لسنرز ہیں ان سب کو ویلکم. عدنان نائس ٹو سی یو ایز ویل آفٹر اے لانگ ٹائم. اور کچھ نئی ٹپس کے ساتھ اور کچھ نئی ٹرکس کے ساتھ فائبر کو ہم لوگ ڈسکس کریں گے. اور فار دا لاسٹ تھری ڈیز ایٹ لیسٹ میرے پاس بہت زیادہ آرڈرس ہیں اور بہت زیادہ ٹریفک ہے. دس از اے ویری گڈ ٹائم بٹ یو ہیو ٹو کانسنٹریٹ ایٹ 6 PM ٹل 12 AM یو ایس اے ٹائم, اور اس کے بعد صبح 3 سے لے کر اور 7 بجے تک کا ٹائم. یہ کرنٹلی اپنی جو میں دیکھ رہا ہوں میسیجز وغیرہ اس کے حساب سے بتا رہا ہوں. سہیل احمد ویلکم. تو آپ آج کے آپ لوگوں کے جو کوشچنز ہیں وہ آپ پریسائسلی مجھے بتائیں گے, اس پہ انشاءاللہ ہم لوگ ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے, آئی ایم جسٹ ویٹنگ فار یور کوشچنز کیونکہ میری کوشش ہوگی آپ کے آپ کے کوشچنز کا زیادہ سے زیادہ جواب دے سکوں. عدنان احمد, آئی ایم فیسنگ پرابلمز سم ٹائمز بائرز ریکویسٹ ڈس اپیئرز بٹ اگین کمز آفٹر سم ٹائم. اوکے, میرے ساتھ یہ ایشو آیا تھا 3 دن پہلے اور میں 3 ڈفرنٹ لوگوں کی آئی ڈیز کو ٹھیک کروا چکا ہوں. اس کی لاسٹ ویڈیو میں میں نے بتایا تھا اور ابھی پھر دوبارہ بتا رہا ہوں کہ جن لوگوں کی بائر ریکویسٹ نظر نہیں آ رہی وہ اپنی گیگز کا ٹائٹل چینج کریں. ٹھیک ہے, اور ٹائٹل کے بعد اپنا جو کیٹیگری ہے اس کو چینج کریں, اور سب کیٹیگری ہے اس کو چینج کریں, اور ٹیکس کو چینج کریں. اور اگر پھر بھی نہیں آتے تو پھر ایٹ لیسٹ ویٹ فار 2 ڈیز. یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کا ٹیگ اور آپ لوگوں کی جو کیا کہتے ہیں اس کو کیٹیگری اور سب کیٹیگریز ہیں وہ پراپر نہیں ہیں. میں نے خود ٹرائی کیا ہے اینڈ ود ان 15 منٹس وہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. جو جس آئی ڈی پہ میں نے کام کیا تھا وہ جس نے بنائی تھی اس نے تھوڑا سا اس میں سوری ایکچولی فائبر بھی میرے پاس آن ہے, اس کو مجھے بند کرنا پڑا کیونکہ بہت سارے میسیج آ رہے ہیں. آئی ہیو ٹو ویٹ فار اس کو کلوز کرنا تھوڑی دیر کے لیے. اچھا, تو وہ چیز آپ کریں گے. میرے پاس جو آئی ڈی آئی تھی اس کے اوپر جو ٹائٹل لکھا ہوا تھا وہ تھا اس کا آئی کین میک وو کامرس اینڈ ای کامرس ویب سائٹ. ٹھیک ہے, کیٹیگری انہوں نے جو چوز کی ہوئی تھی وہ تھی ڈیزائننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کی, اور سب کیٹیگری میں انہوں نے چوز کوئی اور کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے, تو میں نے پھر اس کی کیونکہ کیٹیگری جب آپ چوز کر لیتے ہیں نا وہ چینج نہیں ہو سکتی, وہ ایڈیٹیبل نہیں ہے. مین کیٹیگری جو ہے اس کو آپ نے وہی رکھنا ہے, اور سب کیٹیگری جو ہے اس کو چینج کرنا ہے آپ نے. آپ کے پاس اگر نہیں آ رہی سب کیٹیگری چینج کر دیں, اور ٹیکس چینج کر دیں, اور ٹائٹل چینج کر دیں. 3 چیزیں دوبارہ اس کو کر دیتا ہوں. جن کی ریکویسٹ نظر نہیں آ رہی, جن لوگوں کو یہ آتی ہیں اور غائب ہو جاتی ہیں, تو وہ اپنی تمام گیگز کو پہلے ایک ہی کو چھیڑیں, پھر دوسری کو, اور پھر تیسری کو. اور یعنی کہ ایک دم بیٹھے اور آپ نے چینج کر دیا, چینج کرنے کے فوراً بعد دوسری اوپن کی, اس کو ایڈٹ کر دیا, تیسری اوپن کر دی, ایسا نہیں کرنا. پہلے ایک ہی کو چینج کریں, ویٹ فار 30 منٹس, 30 منٹ یا ایک گھنٹے کے بعد پھر آپ کسی دوسرے کو چیک کریں. ٹھیک ہے, دس از ہاؤ اٹ گونا ورک. پہلے اپنی پہلی ڈسکرپشن چینج کریں, سوری ڈسکرپشن نہیں, ٹائٹل چینج کریں, اس کے بعد سب کیٹیگری چینج کریں, اور اس کے بعد لاسٹ میں آپ نے اپنے ٹیگز چینج کرنے. ٹھیک ہے, یہ 3 چیزیں کرنے سے آپ کے پاس بائی ریکویسٹ آنا اسٹارٹ ہو جائیں گی. ہوپ دس از آنسر. نیکسٹ ہے ہمارے پاس ابرار ڈوگر. آئی لوز لیول 1 آفٹر دس, آئی ہیون گیٹ سنگل آرڈر فرام 15 Feb. Before this, I completed 28 orders, but now nothing. What happened? Do now? I need to change geek tags or the title or any suggestions. Okay. Abrar, میرے پاس ایک آئی ڈی ہے جو کہ نہیں چل رہی تھی, لائک جو سب سے
सबसे लो आईडी थी उसका जो स्टैट आप बता रहे हैं सेम ऐसी सिचुएशन थी, उस पर मैंने खुद से काम करना स्टार्ट किया। मेरे पास फाइबर हैंडल करने के लिए सेल्स की टीम है, उनको मैं ट्रेन करता हूँ और वो ऑफिस में बैठ के काम करते हैं। तो उनसे मैंने वो आईडी ली जो कि सबसे ज़्यादा लो थी, जिस पे कोई ऑर्डर्स नहीं आ रहे थे, एंड अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव राइट नाउ, अगर आई डोंट नो हाउ टू शेयर द स्क्रीन, मेरे पास इस टाइम पे तकरीबन कितने ऑर्डर्स हैं, ओके आई हैव 26 ऑर्डर्स एक्टिव ऑर्डर्स राइट नाउ, और जो जिनसे बातचीत चल रही है वो तकरीबन 8-9 कस्टमर्स हैं, जो कि मुझे एक्सपेक्टेड है कि 2-3 बजे तक ऑर्डर मेरे पास और आ जाएंगे। हाउ आई हैव बूस्टेड इट, उसका सिंपल सा भी ये है कि आप अपने टैग चेंज करने से, अगर आपके पास बाय रिक्वेस्ट नज़र आ रही है तो टैग चेंज मत करें, अगर बाय रिक्वेस्ट आपको नज़र नहीं आ रही तो फिर आप अपने टैग्स वगैरह चेंज करें फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी चीज़ के बाय रिक्वेस्ट आप सेंड करें डेली बेस पे, टाइमिंग बता रहा हूँ आपको, शाम को 6 बजे से लेकर सुबह रात के 12 बजे तक और 3 बजे से लेकर 7 बजे तक, 3 घंटे का गैप आता है, इस टाइम में आपने बाय रिक्वेस्ट सेंड करनी है। बाय रिक्वेस्ट सेंड करने के लिए पिछली तमाम वीडियोस में मैं ये चीज़ मेंशन करता हूँ, दोबारा बता देता हूँ, 5 थंब रूल हैं, ठीक है, थंब रूल्स और 5 थंब रूल्स फॉर एकेडमिक राइटिंग या डेवलपमेंट या डिजाइनिंग या किसी भी चीज़ के लिए बाय रिक्वेस्ट सेंड करने के लिए। यही थंब रूल इस्तेमाल होता है अपवर्क में, यही थंब रूल यूज होता है फ्रीलांसर में, यही थंब रूल यूज होता है किसी और फ्रीलांसिंग वेबसाइट के लिए प्रपोजल लिखने के लिए, ये प्रोफेशनल चीज़ बता रहा हूँ आप लोगों को। तो वो नंबर 1 के आपने सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन लिखना है विद इन 2-3 लाइंस। नंबर 2 आपने जो कस्टमर ने डिटेल्स दी हुई हैं उसको डिस्कस करना है, लास्ट कल की जिन्हें वो मैं ये बात कंप्लीट करने के बाद बताता हूँ। नंबर 2 आपने उसके ऑर्डर को डिस्कस करना है कि उसने क्या डिटेल्स दी हुई हैं। नंबर 3 आपने ये डिस्कस करना है कि हमने उसका ऑर्डर किस तरीके से करना है, लाइक मेरे पास कोई ऑर्डर आता है, मैं एक्सपर्ट हूँ किसी बंदे ने डिटेल शेयर की, तो मैं वो ऑर्डर कैसे करूँगा। नंबर 4 उससे क्वेश्चन करने हैं, 1 या 2 क्वेश्चन करना है आपने उससे रिलेटेड टू द ऑर्डर, इट मे बी द डेडलाइन और योर बजट और टेक्निकली कोई क्वेश्चन पूछना चाहें तो वो पूछ सकते हैं। नंबर 5 आपने अपना सैंपल अटैच करके उसको देना है थ्रू ड्रॉप बॉक्स लिंक, ये 5 चीज़ें आप सेंड करते हैं, फाइन। अच्छा, उसके बाद फिर आपको ऑनलाइन डेफिनेटली रहना पड़ता है, तो इस तरह करने से आपको ऑर्डर मिल जाएंगे। दूसरी बात, अगर आप बाय रिक्वेस्ट लिख रहे हैं, मैं उनका नाम नहीं लूंगा, यहाँ पर कुछ ऐसे विजिटर्स हैं जो कि बाय रिक्वेस्ट सेंड करते हैं लेकिन उनके ऑर्डर्स नहीं आते, उनकी बाय रिक्वेस्ट मैंने चेक की तो उनकी इंग्लिश ठीक नहीं थी, तो इंग्लिश का आपने खास ख्याल रखना है कि अपनी इंग्लिश को ख़राब नहीं होने देना और खिचड़ी नहीं पकानी। खिचड़ी का मतलब यह है कि आप इंट्रोडक्शन के अंदर ऑर्डर डिस्कस कर रहे हैं, एक लाइन इंट्रोडक्शन की कर दी, फिर आप उसके ऑर्डर पे आ गए, उसके बाद फिर अपने एक्सपीरियंस पे आ गए, ऐसे नहीं करना, पैटर्न से चलना है। इंट्रोडक्शन, ऑर्डर की डिटेल्स जो उसने दी हैं उसको डिस्कस करना है, हम उसको कैसे करेंगे, उससे 2-3 क्वेश्चन करने हैं और अपना सैंपल सेंड करना है। दिस इज द 5 पॉइंट्स जो कि आपने फॉलो करने हैं बाय रिक्वेस्ट लिखने के लिए। मेंशन दैट कि आपके पास 1500 करेक्टर्स हैं जो कि ऑलमोस्ट 250-300 वर्ड्स बनते हैं, इसी चीज़ में हमने हर चीज़ को कवर अप करना है, फाइन। डेली बेस पे 10 रिक्वेस्ट सेंड करें, इंशाल्लाह आपके पास ऑर्डर आना स्टार्ट हो जाएंगे। और एक और ट्रिक मेरे जहन में भी आ गई है, वो मैं नोट डाउन कर लेता हूँ और इंशाल्लाह वो मैं बीच में कहीं पर आपको बताऊँगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, आप क्वेश्चन करते जाएं, मैं इंशाल्लाह अभी सब लोगों के जवाब देता जाऊंगा, ठीक है। और आई एम एक्सपेक्टिंग अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस फ्रॉम अदनान अहमद बिकॉज यू आर फॉलोइंग ऑल माय वीडियोस एंड यू यूज्ड टू फॉलो द थिंग्स दैट व्हिच आई हैव मेंशनड, एंड अपना एक्सपीरियंस भी मुझे बताएं यहाँ पर कि आपने वीडियोज देखकर जो चीज़ें आपने की हैं, ग्रैब की हैं, उसमें आपको क्या फ़ायदा हुआ है। Adnan Ahmed, I tried your offline tags strategy. The one you said to use metadata, if remember, but impressions and click goes down and down. Okay.
देखें, अगर आपका सिनेरियो इस तरह नहीं बन रहा तो इसके लिए एक और ट्रिक है, ठीक है। मुख्तलिफ देखें, मुख्तलिफ ट्रिक्स हैं, मुख्तलिफ एक्सपीरियंसेस के साथ चीज़ें चलती हैं। देयर आर ऑलवेज अ प्लान एंड अ बैकअप प्लान। इफ वन थिंग इज नॉट गोइंग राइट, वी हैव टू स्विच टू द अदर वन। सेकेंड ट्रिक आपको बताता हूँ, आपकी जो भी नीश है जिसमें आपकी गीग्स बनी हुई हैं, आप फाइवर पर सर्च करें और राइट साइड पर आपके पास एक ऑप्शन आता है विच इज मुझे अभी याद नहीं है, उसके अंदर वो आता है कि आपके पास न्यू सेलर होता है और बेस्ट सेलर होता है और एवरेज होता है। तो उसमें आप बेस्ट सेलर्स को चूज करें, उसको चूज करने के बाद आप उन वो गीक्स को फाइंड आउट करें जो कि जिनके पास ऑर्डर ज्यादा हैं, क्योंकि ऊपर नंबर ऑफ ऑर्डर्स आ रहे होते हैं। वहां पे जिन लोगों की गीक्स अच्छी चल रही हैं, जिनके पास ऑर्डर ज्यादा आ रहे हैं, उनके टैग्स को उठाएं, 3 से 4 डिफरेंट गीक्स को लें, उनके टैग्स उठाएं और उसका मिक्सचर बना के अपने टैग्स में डाल दें। दिस इज द सेकंड स्ट्रेटजी। अगर आपके पास फर्स्ट स्ट्रेटजी मेटा डाटा के साथ नहीं हो रहा तो आप दूसरी स्ट्रेटजी को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मैं इस तरह करता हूँ, मैं आपको जो चीजें बता रहा हूँ वो चीजें मैं खुद प्रैक्टिस करता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। आई एम वेटिंग फॉर ऑल ऑफ द गाइस टू आस्क मी द क्वेश्चंस, और जो जो सवाल जिन लोगों के हैं वो इंशाल्लाह मैं इसमें पार्टिसिपेट करता रहूंगा आप लोगों के साथ। अदनान अहमद, ऑल आई कैन से थैंक्स टुडे गॉट माय फर्स्ट फंड इन माय अकाउंट मींस टुडे आई बिलीव ऑनलाइन अर्निंग एग्जिस्ट। थैंक्स टू नवीद भाई एंड थैंक टू सर मोहम्मद सिद्दीक। ओके, दैट्स ग्रेट, एंड अल्लाह करे कि आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा अर्न कर सकें। सिर्फ ये है कि आपको फोकस रहना है, और ट्रस्ट की तो इसमें बात ही नहीं है, बिलीफ का तो इसमें सिनेरियो ही नहीं है कि अगर कोई बंदा ये बिलीव नहीं करा कि ऑनलाइन अर्निंग नहीं होती है तो मेरे ख्याल है वो इंटरनेशनल जो हमारी दुनिया है उससे काफ़ी पीछे। ऐसे भी मैंने कुछ लोग देखे जिनको आज तक अभी तक कंप्यूटर यूज़ नहीं करने आता और उन्होंने मास्टर्स किए हुए हैं और बीएस की हुई है। तो लोगों अनएम्प्लॉयमेंट का बेस्ट ऑल्टरनेटिव है फ्रीलांसिंग। ओके, हाँ, मैं अपनी ट्रिक्स, क्योंकि मैं प्रिपेयर होकर नहीं आता, क्योंकि आई हैव अ लॉट ऑफ थिंग्स जो मुझे करनी होती हैं, तो मेरे जहन में जो चीज़ आती है आई हैव टू राइट द पॉइंट्स, जो चीज़ मैंने बतानी होती है। पहली मैंने आपको बताऊंगा कि इम्प्रेशंस कैसे इंक्रीज करने हैं। इट इज़ अ ब्लैक हैड टेक्निक, नॉट अ वाइट हैड टेक्निक, ठीक है। और दूसरा मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन सी आपको बताऊं, हाँ, एक इमेज का बताऊं कि आपने गीक की इमेज को किस तरह का रखना है, ठीक है। और थर्ड मैंने जो लिखा था वो मुझे याद नहीं। तो जो जो हमारे साथ ऑनलाइन हैं उन सबसे मेरा यही सवाल है कि वो मुझसे क्वेश्चंस करें, क्योंकि इंफॉर्मेशन लाइक इट विल फ्लो फ्रॉम अप टू डाउन, ठीक है। लेकिन नीचे वाले अगर क्वेश्चन ऊपर वाला क्वेश्चन कर लेते हैं तो उसका जवाब मैं फौरन से दे पाऊंगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं बताने वाली। फाइबर की केमिस्ट्री समझने के लिए आपको बहुत सारी एक्सपीरियंस चाहिए होता है। मैं फाइबर पे तकरीबन 2013 से काम कर रहा हूँ, ठीक है। अब आके आप आइडिया लगा देंगे कितने साल हो गए, 5 साल तो तकरीबन मुझे हो गए हैं। और उसमें मैंने आईडीज भी डिलीट हुई, उसमें गीग्स भी डिलीट हुई, इंप्रेशंस भी नहीं आए और सारी कहानियाँ। हाँ, पॉइंट मेरे पास आ गया जहन में, मैं भूल गया था, लेट मी ऑर्डर फॉर गीग्स। फाइन, पहली हमारे साथ हैं जो कि सोहेल अहमद। सोहेल अहमद, आप भी अपने अपने रिव्यूज दें मुझे, आपको क्या क्या चीज़ें समझ आ रही हैं, जो वीडियोस देख रहे हैं, जो एक्सपीरियंस आप गेन कर रहे हैं ऑन फाइबर, आप भी हमें बताएं। और अदनान अहमद, ऑल आई गॉट ऑल द ऑर्डर्स थ्रू बायर्स रिक्वेस्ट, यस डेफिनेटली। अदनान अहमद, मैंने एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट बतानी है जो कि शायद मैं एंड पे बताऊँ, लेकिन वो आपने सब ने बड़े गौर से सुननी है, ठीक है। कोई कुछ भी उस अपनी आईडी को ऊपर ले जाने का एक ट्रिक है ये, ठीक है। उसके बाद है अब्रॉड होकर
What if we have not sample work or past work? Okay, देखें दो तरह के बंदे होते हैं जो कि अपने एक्सपीरियंस से फायदा उठाते हैं जो कि काफी टाइम टेकिंग होता है, ठीक है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी दूसरे के एक्सपीरियंस से फायदा उठाते हैं, फाइन। अब लेट से कि आप मुझे इब्राड होकर आप मुझे अपनी नीच बताएं कि किस नीच पे काम करते हैं, डेवलपमेंट है, डिजाइनिंग है, राइटिंग है, क्या क्या करते हैं आप, मुझे वो बताएं, उसके बाद फिर मैं आपको आगे इसका तरीका बताऊंगा। अगर आपके पास सैंपल नहीं है और प्रोडक्ट नॉलेज है तो उसका तरीका बता दूंगा आपको। अदनान अहमद, आप मुझे बताएं कि आपको क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं और इसके अलावा। और सोहेल अहमद, आपके पास भी काफ़ी ज़्यादा इश्यूज होंगे रिलेटेड टू द फाइबर, तो आप भी मुझसे सवाल करें, उसका मैं इंशाल्लाह आपको भी जवाब दूंगा। और हमारे साथ उसामा मुबीन थे, आई डोंट नो ही इज स्टिल हेयर और नॉट, आप भी हमसे क्वेश्चन करें, इंशाल्लाह आपको हम कोशिश करूंगा। मैं जो भी चीज़ें बताता हूँ मैं कोई वो बात नहीं करता कि जो कि कहीं से पढ़ी भी हो या कोई इस तरह की चीज़ ना हो, मैं सिर्फ वही चीज़ बताता हूँ कि जो कि मैं खुद एक्सपीरियंस करता हूँ। मैं किसी दूसरे के एक्सपीरियंस से फ़ायदा ज़रूर उठाता हूँ, लेकिन जो मैंने एक्सपीरियंस किया है जिससे मुझे फ़ायदा हुआ, मैं सिर्फ वही चीज़ बता रहा हूँ। वो सही भी हो सकता है, हो सकता है कि आप उसको मेरी जिस तरह मैं प्रैक्टिस करता हूँ उस तरह प्रैक्टिस नहीं कर रहे, इसकी वजह से आपको रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, पर्सनल काफ़ी इशूज होते हैं। तो मैं बात बता रहा था एक जो मैंने गीक चेंज जिस पे आईडी पे चेंज की, उस बंदे ने 100 रिक्वेस्ट सेंड की हुई थी और 100 रिक्वेस्ट में उनको एक ऑर्डर भी रिसीव नहीं हुआ। कल वो मेरे साथ बैठे हुए थे मेरे ऑफिस के अंदर और उनके बैठे बैठे मैंने 5 बार रिक्वेस्ट सेंड की है और उसमें से हमें 2 ऑर्डर मिले। सो लिखने वो भी वही चीज़ लिख रहे हैं, लेकिन मेरे लिखने का अंदाज, तरीका और जो पैटर्न है वो डिफरेंट है एज कम्पेयर टू द देम, ठीक। तो अब लाइक इट्स वेरी इजी, बट यू हैव टू थिंक कि आप गलती क्या कर रहे हैं। इंग्लिश ठीक है आपकी, आपके पास जो पैटर्न मैं बता रहा हूँ उसके मुताबिक लिख रहे हैं, टाइम के ऊपर आप सेंड कर रहे हैं, कस्टमर आता है उसको किस तरह रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, ये सारी की सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। अब्रॉड होकर वेबसाइट डेवलपमेंट एंड सॉफ्टवेयर डिजाइनिंग इन बुक्स ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, राइट। देखें वेब डेवलपमेंट, अगर आपके पास सैंपल्स नहीं है तो आप वेब डेवलपमेंट कर कैसे रहे हैं? अगर आपने कोई ना कोई तो वेब डेवलपमेंट का काम किया होगा तभी तो आप वेब डेवलपमेंट के अंदर आए हैं। अगर लेट्स से कि आपके पास कोई सॉफ्टवेयर डिजाइन नहीं पड़ा हुआ या वेबसाइट नहीं पड़ी हुई, जो कि मुझे नहीं लगता कि अगर किसी बंदे ने काम किया तो उसके पास सैंपल्स नहीं होंगे, उसके पास जरूर सैंपल्स होंगे। अगर सैंपल्स नहीं है तो आपको अपनी कुछ सैंपल डिजाइन पे वर्क करना पड़ेगा फॉर योर ओन लाइब्रेरी, ठीक है। मतलब कि 5 से 6 वेबसाइट खुद डिजाइन करें, कस्टमर के लिए मत डिजाइन करें, खुद से बैठ कर डिजाइन कर लें, सैंपल खुद बना लें, उसको अच्छा सा कर लें। इसको कहते हैं पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट की प्रॉपर जॉब होती है वेब हर तरह की कंपनी के अंदर, जो जिनका काम ही होता है कि कस्टमर को दिखाने के लिए वो अपने सैंपल्स दिखाते हैं। तो आप पहले अपने सैंपल्स खुद बनाएं, बनाने के बाद फिर आगे उस चीज को पिच करें। सोहेल अहमद, थैंक यू फॉर योर सपोर्ट सर, आई विल सपोर्ट इंशाल्लाह। और Adnan Ahmed, what if I feel my one gig is not performing well and I decided to delete, will I lose reviews? Yes, do not delete the gig. Agar us pe reviews hain to dobara keh raha hu, delete mat kare gig ko, delete mat kare agar kisi pe reviews hain to, theek hai uski। ab jo meri last trick hai jo maine cheez batani hai wo samajh kar aapko thoda idea ho jayega ki आपकी एक ही की दूसरी की इसको कैसे ऊपर लेकर जाती है, ठीक है। पहली ट्रिक में जो है वो आप लोगों को बताता हूँ इम्प्रेशंस की। अगर आपके पास इम्प्रेशंस नहीं आ रहे तो ये एक ब्लैक हेड टेक्निक है अपने इम्प्रेशंस को इंक्रीज करने के लिए। फाइबर जो है वो आपको इससे बैन नहीं करेगा या फाइबर विल नॉट गोइंग टू लाइक कैच इन एनी वे, ठीक। It is not a risky one, but just to boost your impressions. जब आपके impressions increase होते हैं तो फाइबर को ये लगता है कि आपकी गीत को लोग ज्यादा पसंद कर रहे हैं और वो उसको नीचे से ऊपर ले आता है,
ठीक है। तो मेरे साथ इस टाइम पे जो जो लोग ये टेक्निक सुनना चाहते हैं, तो टेक्निक नंबर 1 हैश और फाइबर ये लिखकर कमेंट करें, तो उसके बाद फिर मैं ये चीज बताऊंगा, बिकॉज आई नीड मोर व्यूअर्स जो और जो कि ये चीज जो मैं बता रहा हूँ इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि जितने ज्यादा लिसनर्स हैं या सुनने वाले हैं वो इससे ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकें। सोहेल, आपको फाइबर पे अभी क्या इश्यूज आ रहे हैं, या आपकी अगर आईडी है तो आप ये डिस्कस करेंगे कि आपको क्या प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। ओके, सो द फर्स्ट ट्रिक जो कि है कि आपने अपने इम्प्रेशंस कैसे इंक्रीज करने हैं, तो उसके लिए दो सॉफ्टवेयर्स हैं। सॉफ्टवेयर का एक का नाम है 10K, 10K हिट्स, एक सॉफ्टवेयर का नाम है 10K हिट्स, ठीक है। और दूसरा जो सॉफ्टवेयर है उसका नाम है हिट लीप। दोबारा बता रहा हूं, 10K हिट्स और हिट लीप, ये दो सॉफ्टवेयर्स हैं। आपने उस सॉफ्टवेयर को अपने सिस्टम पे डाउनलोड करना है, अपनी लॉगिन करना है उसको, और उसको लगा के छोड़ देना है। ये सॉफ्टवेयर क्या काम करता है, लोगों की वेबसाइट्स को इम्प्रेशंस करने के लिए ये इस्तेमाल होता है। 30 सेकेंड या 15 सेकेंड या 1 मिनट के लिए एक वेबसाइट ऑन होगी, बंद हो जाएगी, फिर ऑन होगी, फिर बंद हो जाएगी। जितनी ज्यादा वेबसाइट आपके सिस्टम पे ऑन होंगी वो आपको पॉइंट्स मिलते रहेंगे। व्हेन यू हैव सम पॉइंट्स इन दैट सॉफ्टवेयर्स, तो आप अपनी जो वो आपकी है प्रोफाइल है, इट्स द फर्स्ट वन 10K हिट्स, एंड नंबर 2 इज द सेकेंड सॉफ्टवेयर का नाम है हिट लीप, HITLEAP, लीप नॉट लीक, लीप LEAP, बी फॉर पेंगुइन, ठीक है। आप ये दोनों सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके ऑन कर दें और मिनिमाइज कर दें, अपना काम करते रहें, वो खुद ही एक वेबसाइट ऑन होगी बंद होगी, ऑन होगी बंद होगी, ये सर्कल चलता रहेगा। जितनी ज्यादा वेबसाइट्स आपके सिस्टम पे ऑन होंगी उतने ज्यादा आपको पॉइंट्स मिलेंगे। जब आपके पॉइंट्स बढ़ जाएंगे तो आपने अपनी प्रोफाइल का लिंक लगाना है, लिंक ऑफलाइन लिंक। ऑफलाइन लिंक का मतलब ये है Fiverr/ अपना यूजर नेम, सिर्फ ये लिखना है। इसको उठा के इन सॉफ्टवेयर में डाल दें और उसमें अपने 30 सेकेंड या 50 सेकेंड के लिए ऑन कर दें, ठीक है। अब जो यही सॉफ्टवेयर दूसरे लोगों ने भी इंस्टॉल किया हुआ है, आपकी फाइवर की आईडी जो है ऑन होती रहेगी, प्रोफाइल जो है होता रहेगा, और विद इन 1 to 2 days आप देखोगे कि आपका इंप्रेशन 1000K तक पहुंच जाएगा। ठीक है, ये एक फर्स्ट ट्रिक है, ये आपको ट्रिक कहीं से नहीं मिलेगी, ये मैंने खुद जो है इस पे वर्क किया है, इसका ट्रेंड देखा है और उसके बाद मैं बता रहा हूं, ठीक है। तो इन सबको, ये जो आपने सोहेल अहमद आपका भी टेक्स्ट है ना कि माय टेक्स्ट रिस्पांस इंप्रेशन डे बाय डे डाउन, ओके, ये दोबारा सॉफ्टवेयर का बता रहा हूँ, हिट लीप और सेकंड का नाम मैं फिर भूल गया हूँ, सॉरी हिट लीप और 10K हिट्स, ये दो सॉफ्टवेयर्स हैं। पहले इंस्टॉल करें, 2-3 दिन इसको लगा के छोड़ दें, जब भी आप काम करें इन दोनों को ऑन कर लें, आपके पास कुछ पॉइंट्स बन जाएंगे, फिर जब 1000 या 2000 सम पॉइंट्स मिल जाएंगे आप अपनी लिंक उठा के इन पे डाल दें और ये आपकी आईडी जो है ये पुश मार जाएगी, ठीक है। अब ये लेकिन उससे का ये होगा कि आपकी आईडी पे इंप्रेशन सब पे जाएंगे। अगर आपने किसी एक गीक को ऊपर लेकर जाना है तो आपको सिर्फ एक गीक का ही URL डालना पड़ेगा ताकि वो गीक आपके ऊपर चली जाए। Fine. This is the trick to enhance the visibility of your gig on Fiverr.
सही हो गया। आई एम लुकिंग फॉर मोर रिव्यूज और मोर व्यूज फॉर द वीडियो और इंशाल्लाह एज सून एज पॉसिबल, हो सकता है कि टाइम थोड़ा ऊपर नीचे इसको हमें करना पड़े टू गेन द मोर व्यूअर्स फॉर द वीडियो। ठीक है, वेटिंग फॉर द क्वेश्चन, हाउ यू हैव फाइंड द इश्यूज इन नॉट गेटिंग द ऑर्डर्स, आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट इट। ठीक है, लेकिन ये है कि आई नीड मोर क्वेश्चंस, क्योंकि अपने ट्रिक बताऊंगा तो वो पता नहीं आपको ये समझ लें कि पूरी फिलॉसफी है इस फाइवर को समझना और इसमें से ऑर्डर्स लेना। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं इस टाइम पे $100 लाइक $200 की सेल को मिस कर रहा हूँ इस वीडियो के लिए। टू बी वेरी ऑनेस्ट, तीन दो सेल्स हैं और उसकी सिर्फ अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। आई डोंट नीड मनी, मैं ये सिर्फ पैसे नहीं मांग रहा यहाँ पे कि आप लोग जो हैं ऑनलाइन मेरे साथ बैठे हैं और मुझे इतने पैसे दें तो फिर मैं आपको चीज़ें बताऊँगा। आई एम लूजिंग माई कस्टमर्स ऑन फाइवर एंड ऑन डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स ताकि मैं आप लोगों को ये चीज़ें बता सकूँ, सिखा सकूँ। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग जो ऑनलाइन हैं या इस जो क्वेश्चंस करते हैं मुझे उसका काफ़ी फ़ायदा होता है। लेट्स से मैंने अभी एक बात की और अभी आई हैव गॉट न्यू मैसेज, इट्स एन ऑर्डर एक्चुअली। ठीक, तो नंबर टू जो दूसरी ट्रिक है वो मैं बताता हूँ आपको कि आपने इमेज कैसा रखना है अपनी गीक पे। जो कि जो आमतौर पर बंदे होते हैं वो नॉर्मली अपनी गीक का इमेज गूगल से उठाते हैं, उस पर कुछ थोड़ा बहुत चेंज कर देते हैं, 550x370 का रीसाइज करते हैं और उसको अपलोड कर देते हैं। ऐसा मत करें, आपने अपने इमेज को के ऊपर टेक्स्ट लिखना है। लेट्स से कि डेवलपमेंट है तो उसमें आपने उसके इमेज काफी बोल्ड करके लिखना है। क्यों? वजह यह है कि जब आप फाइबर ओपन करें, आप सब लोगों को बता रहा हूं सिर्फ साइकोलॉजी के लिए, थिंकिंग के लिए, अब्दुल्ला राजपूत, आई एम लाइक giving you a lot of tips and tricks how to get orders on Fiverr. If you have an idea on Fiverr or Upwork or PeoplePerar or Guru or Freelancer.com and you don't have any idea how to get the orders, how to write the business proposal, so you can just watch my previous videos and the video from the beginning after it will be saved after the end of the session. So you will get a lot of tips from my video, okay? और मुझे आई एम 110% श्योर कि अगर कोई मेरी सारी टिप्स और ट्रिक्स को एज इट इज कॉपी करेगा, बेशक अपने पास पेन और पेपर रख लें, मेरी पहली वीडियो को उठाएं, वहां से देख के इस वीडियो तक सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को पेपर पे किसी फाइल में किसी जगह पे नोट डाउन कर लें, बुलेट पॉइंट्स बना लें और उन बुलेट पॉइंट्स पे 110% अमल करें और आपको विद इन 10 days ऑर्डर आना नहीं स्टार्ट होते तो आई विल बी द रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, टू बी वेरी ऑनेस्ट। ठीक है, नहीं आते मैं चैलेंज के साथ करता हूँ, मतलब ओपन चैलेंज फॉर ऑल द पीपल हु सेड कि मुझे ऑर्डर नहीं मिलते, मेरी वीडियोज देखें उस पर अमल करें, 110% उनको ऑर्डर आएगा। ओके, सो इमेज के बारे में बता रहा था मैं, इमेज के अंदर आपने जब फाइबर के ऊपर सर्च करें, लेट्स से कि वेब डेवलपमेंट लिखें, वेब डेवलपमेंट के अंदर आपको बहुत सारी गीक्स नजर आ जाएंगी। आपने ये देखना है कि जब आप गीक बनाओगे तो वो गीक भी उसी तरह इतनी छोटी सी नजर आ रही होगी, इतनी छोटा सा डब्बा ना, मतलब कि इतना वो नजर आ रहा होगा। ठीक है, तो जब ये इमेज बड़ी होगी तो तब लोगों जो है उसको पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर इमेज छोटी है और उसने उसमें आपने बड़ा बड़ा मोटा मोटा लिखा नहीं है, फॉर एग्जाम्पल वेब डिवेलपमेंट सर्विसेज, प्रोफेशनल वेब डिवेलपमेंट, प्रोफेशनल लोगो डिजाइनिंग, प्रोफेशनल राइटर, प्रोफेशनल कॉन्टेंट राइटर, प्रोफेशनल ऑडियो ऑडियो कन्वर्टर या वीडियो कन्वर्टर, ठीक है, या वीडियो एडिटिंग,
अब ये सारी की सारी चीजें जो भी आप सर्विस दे रहे हैं वो एक गीक में इतना मोटा लिखें कि जो फर्स्ट इंप्रेशन लोग सर्च करेंगे जो गीक छोटी छोटी नजर आ रही होंगी वहां से वो चीज रीडेबल हो, दूर से रीडेबल हो, उनको बड़ा करके पढ़ना ना पड़े। ठीक है, इस तरह की आपने इमेजेस बनानी है, जो रेशियो रखनी है जो इमेज वर्सेस ग्राफिक्स की सॉरी जो इमेज वर्सेस टेक्स्ट की का रेशियो रखना है फाइबर की इमेज के अंदर वो रखना है 60 और 40 या 70 और 30, 70% राइटिंग और 30% ग्राफिक्स। ठीक है, बड़ा अच्छा सवाल है सोहेल, मैं इसका जवाब देता हूं, पहले ये इमेज वाला बता दूं। तो उसमें आपने जो इमेज बनानी है उसमें 70% टेक्स्ट रखना है और 30% आपने उसका ग्राफिक्स रखने। ठीक है, जो लिखेंगे आपने वो इतना बड़ा रखना है कि जो इमेज जब आप सर्च करते हैं तो छोटे छोटी इमेजेस नजर आ रहे होते हैं गीक्स के, तो उसके अंदर दूर से रीडेबल हो। आपने जो जो कलर कॉम्बिनेशन है वो ऐसा रखना है कि जो कि कॉन्फ्लिक्ट ना कर रहा हो, यानी मैच ना कर रहा हो। अगर बैकग्राउंड में डार्क है तो जो इंग्लिश में आप टाइप करेंगे जो वर्ड्स लिखेंगे वो लाइट रखना है, अगर पीछे लाइट है तो आगे डार्क रखना है। ठीक है, कंट्रास्ट में रखना है, हाईली कंट्रास्ट में। फॉरगेट अबाउट इट कि येलो कलर है, येलो के पीछे आपने ब्लैक कलर लगाया हुआ है। द थिंग इज कि आपका टेक्स्ट नजर आना चाहिए, ये इमेज का है और ये एडवर्टाइजमेंट की एक टेक्निक है। फाइन, इसके ऊपर आपने इमेजेस जिन लोगों की नहीं सही बनी हुई वो इस चीज को इमेजेस को रीडिजाइन करें, दोबारा लगाएं, इससे भी काफी इफेक्ट पड़ता है। उसके बाद है हमारे साथ अब्दुल्ला राजपूत, मैं आपको ये कहूंगा कि आप इस फोरम्स के मुख्तलिफ पुरानी वीडियोस देखें, आपको ऑनलाइन अर्निंग का पता चलेगा, आपको फाइवर के ऊपर आईडी कैसे बनानी है, गीज कैसे बनानी है, वो इंशाल्लाह हम लोग जब आप सीख जाएंगे उसके बाद आपके ऑर्डर नहीं आ रहे होंगे तो फिर आप मेरी वीडियो देखिएगा। ठीक है, सोहेल अहमद, हाउ टू हैंडल द मल्टीपल ऑर्डर्स? ओके, इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन एंड अ वेरी ट्रिकी वन एज़ वेल। ठीक है, मल्टीपल ऑर्डर्स का मतलब ये है, शुक्र है आपने ये नहीं पूछा हाउ टू हैंडल मल्टीपल फाइवर आईडीज। ठीक है, अगर वो आप मेरे से पूछ लेते तो बहुत मुश्किल होता इस टाइम पे यहाँ पर जवाब देना। ठीक है, ओके, मल्टीपल ऑर्डर्स जो हैं वो आप ऐसे हैंडल करते हैं कि लेट्स से आई हैव 28 एक्टिव ऑर्डर्स ऑन माय वन प्रोफाइल ऑफ फाइवर। अब मैं उसका डाटा पहले इकट्ठा कर लेता हूँ, उसमें अपने पास एक्सेल शीट बना के, या मेरे ऑनलाइन जिन लोगों जो डेवलपर्स हैं वो ऑनलाइन सॉफ्टवेयर भी बना सकते हैं, तो उसमें आपने ऑर्डर नंबर लिखना है, उसके बाद क्लाइंट का नाम लिखना है, उस ऑर्डर के प्राइस कितनी है वो अपने पास एक्सेल शीट में लिखें, उसके बाद ऑर्डर जो है वो किस तारीख को आया है, उसकी डेडलाइन कब है, ये चीजें आप अपने पास नोट रखा करें। ठीक, तो उसके बाद अगर आपके पास खुद इतनी कैपेसिटी है कि आप मल्टीपल ऑर्डर कर सकते हैं, मतलब सुबह एक ऑर्डर किया दोपहर को कर लिया शाम को कर लिया, एक दिन में तीन तीन चार चार ऑर्डर्स कर रहे हैं तो दैट्स फाइन। अगर नहीं तो आप अपनी ही कैपेबिलिटी के बंदे डेवलपर हैं तो कोई डेवलपर ढूंढ लें, डिजाइनर है तो डिजाइनर ढूंढ लें, राइटर है तो राइटर ढूंढ लें। ठीक है, और अगर फ्रीलांसिंग के अंदर दुनिया भरी पड़ी है उनके इंटरव्यूज लें, उनको हायर करें, उसके बाद आप आउटसोर्स करना शुरू कर दें। आउटसोर्स का मतलब ये कि एक ऑर्डर आपके पास एक ही टाइम पे दो ऑर्डर्स आपने डिलीवर करने, लेकिन आप एक ऑर्डर कर सकते हैं, दूसरा ऑर्डर किसी दूसरे बंदे को देते हैं, रिलायबल पर्सन को जो कि आपका काम हैंडल कर ले, उस बंदे को आप अपना प्रॉफिट रख के उसको कुछ पैसे देते हैं। ठीक है, बेशक 50-50 कर लें, बेशक 70-30 कर लें, 20-80 कर लें, वट एवर, वो बंदा जहां पे भी आपके साथ काम करने पे रेडी है, जो भी आप समझते हैं ये आपकी पर्सनल डीलिंग के हिसाब से है, तो आप उसको ऑर्डर दे दें, एक ही टाइम पर दो बंदे काम करना शुरू कर देंगे, ऑर्डर आपके पास है, वो ऑर्डर आपको सेंड करेगा, आप उसको चेक करेंगे, चेक करने के बाद आप कस्टमर को सेंड कर देंगे। ठीक है, तो आप इस तरह मल्टीपल ऑर्डर्स हैंडल कर सकते हैं। आई होप दिस इज द आंसर, बहुत प्रिसाइसली, क्योंकि मेरा टॉपिक नहीं है ये कि अब बंदे किस तरह आपने हैंडल करने हैं, बंदे चूज कैसे करने हैं, तो ये सम अदर टाइम या किसी और मौके पे, जो किसी और जगह पे अगर कोई वीडियो बनानी हुई, ऑनलाइन सेशन करना हो तो उसमें डिस्कस करेंगे। इसकी भी काफ़ी ट्रिक्स हैं कि हाउ टू फाइंड अ की प्लेयर फॉर योर टीम, हाउ टू हैंडल अ पर्सन हु यूज्ड टू से कि आज मेरा लैपटॉप खराब हो गया, मेरी
दादी की तबीयत खराब हो गई है, हमारी लाइट नहीं है, मेरी हार्ड डिस्क खराब हो गई है, उनको कैसे हैंडल करना है ये किसी और टाइम डिस्कस करेंगे। नसरुल्ला अली सर, आई हैव क्रिएटेड गिग बट आई एम नॉट रिसीविंग एनी ऑर्डर। ठीक है, तो अगर आपके पास ऑर्डर्स नहीं आ रहे तो आप प्लीज एक बार पुरानी सारी वीडियोस वो एक बार रीड आउट करें, और मेरी वीडियो में आप कहीं दरमियान से लिंक हुए हैं तो आपने मेरा जो शुरू के 30 मिनट्स हैं वो आपने मिस कर दिए, आप वो ज़रूर देखिएगा। उसके बाद हर चीज़ को पेपर पे नोट करें, और जैसे मैं तो आप अबुल्ला ये कहूँगा, नसरुल्ला अली आप मेरी सारी वीडियोज़ देखो, पॉइंट्स को पिन आउट करो, पेपर पे कागज़ पे लिखो और हर चीज़ को फॉलो करो जैसे मैं कह रहा हूँ, वैसे इंशाल्लाह आपके पास ऑर्डर्स आ जाएंगे। ठीक है, सिर्फ आपको सारी वीडियोस देखनी है, उनमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो ट्रिक्स और टिप्स मैं दे रहा हूँ उनको लिखना है, और उसके बाद फिर आपने इंशाल्लाह यू विल गेट दी ऑर्डर्स। ठीक है, और स्पेसिफिक क्वेश्चंस किसी के पास हैं तो प्लीज डू लेट मी नो। सो दो टिप्स मैं अभी तक बता चुका हूँ कि अपने इम्प्रेशंस कैसे इंक्रीज करने हैं, जिन लोगों को इश्यूज हैं कि वो इम्प्रेशंस नहीं आ रहे उनके पास, और सेकंड उनका इमेज कैसे डिजाइन करना है। अच्छा, इनकी बात से मेरे एक और जहन में बात आई, नसरुल्ला अली जो हैं इनके स्पेसिफिकली जो इन्होंने पिन पॉइंट किया है कि मेरे पास गीक बनाई है लेकिन उनके पास ऑर्डर रिसीव नहीं हो रहे, और साथ में इम्प्रेशंस वाली बात की थी अदनान ने, तो इम्प्रेशंस अमूमन क्यों नहीं आते? या तो आप टाइम पे रिस्पांस नहीं करते, 5 घंटे या 6 घंटे का आपका रिस्पांस टाइम है, या फिर आपने ऑर्डर्स लेट डिलीवर की हैं, या फिर आपकी रेटिंग डाउन है, या आपने सही कीवर्ड्स नहीं लिखाए हुए। इम्प्रेशंस ना आने की रीज़न वजह के मतलब क्यों नहीं आते, इम्प्रेशंस क्यों नहीं आप लोगों को रिसीव हो रहे हैं, इसकी वजह यह है कि आपकी जो गीक है वो दूसरे लोगों की गीक से बहुत नीचे है। पहले तो आप ये फाइंड आउट करें कि कौन जो कीवर्ड्स आपने लिखे हैं, टैग्स हैं, वो सारे टैग्स टाइप करें, उनमें सर्च करें कि आपका जो गीक है वो कौन से पेज पे है, कि कौन से नंबर पे है। ठीक है, उसको डेली बेस के ऊपर नोट डाउन करते रहें कि आज मेरी गीक 58 नंबर पे। मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट, मेरी जो प्रोफाइल है इस टाइम पे, जो पर्सनली मैं खुद जिस पे काम कर रहा हूँ, उसकी एक गीक जो है ऑल अराउंड द वर्ल्ड फाइबर पे कीवर्ड पे जो मैं स्पेसिफिक काम करूँ उस कीवर्ड पे पहले नंबर पे है। ठीक है, वो गीक मैं नहीं बता सकता, कीवर्ड भी नहीं बता सकता, तो बहुत उसके कुछ इशू है, और उसकी वजह से आई एम गेटिंग अ मैसेज आफ्टर 5 मिनट्स, आई हैव रिसीव्ड मोर देन 40 मैसेजेस ऑफ न्यू कस्टमर्स इन वन डे। ठीक, उसकी भी रीजंस हैं कि मैं क्वालिटी, उसके बाद अर्जेंट रिस्पांस, टाइम के ऊपर डिलीवरी, एवरी टाइम रिस्पॉन्डेंट विद द कस्टमर, ये सारी चीजें करने के बाद ही ऊपर पहुंचता हूँ। जैसे ही आपकी ऊपर जाती है उसके इंप्रेशंस बढ़ना शुरू हो जाते हैं, लोग उसको देखना शुरू कर देते हैं, उसके बाद यू आर गेटिंग द मोर ऑर्डर्स। ठीक है, नाउ द लास्ट टिप ऑफ द डे, और आई हैव टू एंड द सेशन बिफोर द टाइम बिकॉज ऑफ सम पर्सनल रीजंस, थोड़ा जल्दी सेशन को एंड करूंगा विद इन 5 to 10 मिनट्स। तो सबसे पहले तो क्वेश्चंस जो है वो रुके हैं, कमेंट्स रुके हैं, मैं चाहूंगा कि आई नीड एटलीस्ट 5 to 10 क्वेश्चंस, अगर मुझे अभी आप कर लेते हैं तो दैट विल आई विल बी मोर देन हैप्पी टू आंसर ऑल ऑफ योर क्वेश्चंस। ठीक है, उसके बाद आई विल गिव यू द टिप और उसके बाद आई विल वाइंड इट अप। सो आई एम जस्ट वेटिंग फॉर योर क्वेश्चंस जो मुझे करेंगे। इसमें क्या क्या क्वेश्चन हो सकता है, 31 इंप्रेशंस है, तो जो मैंने 3-2 सॉफ्टवेयर के नाम बताए हैं नसरुल्ला, आप उसको फॉलो करो, आपके इंप्रेशन देखो कहाँ बूस्ट करते हैं, आपके 1,000-2,000 इंप्रेशन हो जाएंगे एक दिन के अंदर। अदनान अहमद, वन ऑफ माई क्लाइंट गिव्स मी 4.7, टू बी वेरी ऑनेस्ट अभी मुझे भी आया है लेकिन उसको मैंने भी छेड़ा नहीं है, टाइम नहीं मिला। उसने मुझे दिए हैं
एक मिनट में साथ साथ ओपन करके चेक करता हूँ. आई थिंक ही हैव गिवन मी 4.7. ठीक है, अब 4.7 को मैंने उससे अब कम्युनिकेट करूंगा, उसको मैं कहूंगा कि आपने जो इम्प्रेशन गलत दे दिए हैं, या गलत नहीं कह सकता, कस्टमर इज ऑलवेज राइट, यू कैन नॉट से कि आप कस्टमर जो है वो गलत है. तो हमने रिस्पेक्ट देनी होती है अपने कस्टमर्स को. थोड़ी सी सिर्फ ट्रिक है कि जैसे इसने मुझे दी है 4.3, लेकिन साथ में लिखा है गुड एक्सपीरियंस कम्युनिकेशन ऑफ द सेलर सर्विस एज डिस्क्राइब्ड बाय अगेन और रिकमेंडेड. उसने 4.3 दिए मुझे स्टार्स. नाउ अब मैं उसको क्या करूंगा कि मैं उसको मैसेज करूंगा. मैसेज करने के बाद मैं उसको ये कहूंगा कि डियर आई हैव डन योर वर्क अकॉर्डिंग टू द गाइडलाइंस. अगर उसने रिव्यून मांगी है तो मैं उसको साथ ये मेंशन करूंगा कि दैट आई हैव डन रिव्यून एज पर योर रिक्वायरमेंट्स एंड आई एम ओपन फॉर मोर रिव्यून इफ यू वॉन्ट मी टू डू सम मोर चेंजेस आई एम अवेलेबल फॉर दैट. ठीक है, ये तो हमने उसको ऑफर कर दिया. उसके बाद फिर मैं उसको अब ये कहूंगा कि as you know that I have maintained my 5-star rating after completing 500 orders, I have 200 reviews and all are with 5-star rating. So I worked very hard, I worked day and nights to maintain my rating. Please change it to from 4.3 or 4.7 or 2.1 to 5 stars. I will be happy, more than happy to serve you by delivering you more quality work on your next order. साथ में एक वर्ड जरूर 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 लिखना है, वो ये आई होप यू कैन अंडरस्टैंड दिस. आई होप यू कैन अंडरस्टैंड दिस. ठीक है, तीसरी दफा कह रहा हूं. ये सारी बात लिखने के बाद आपने उस अगले कस्टमर को ये कहना है आई होप यू कैन अंडरस्टैंड दिस. ठीक है, ये कस्टमर जब गुस्से में भी होगा ना, आपकी बात सुन के कहेगा, कहे आपको कहेगा यस आई कैन अंडरस्टैंड, और साथ ही आपकी रेटिंग चेंज कर देगा. ठीक, क्योंकि आप अगले बंदे को फोर्स नहीं कर रहे, आप उससे रिक्वेस्ट कर रहे हैं. अगर वो कह देता है यस आई कैन अंडरस्टैंड, आई अंडरस्टैंड दैट, आई कैन डू इट और साउंड्स गुड, आई विल डू इट. ठीक है, ये कह देता है इसका मतलब है वो 100% आपका काम करेगा. ठीक है, तो मेरे नान आई यूज टू डू इट. अभी 4.7 हुआ था, शाम में एक हुआ था, उसको 5 ऐसे किया, अभी 4.3 हुआ, इसको तो मैं ऐसे ही 5 में कन्वर्ट करूंगा. नेक्स्ट क्वेश्चन, देर आर फ्यू व्यूअर्स एंड वेलकम टू द वीडियो. जिन लोगों ने शुरू की वीडियो मिस कर दी है, आप लोग और फाइवर के ऊपर ऑर्डर नहीं आ रहे तो लाजमी देखिएगा. तीन टिप्स मैंने दो टिप्स मैंने शुरू में दे दी है. पहली टिप मैंने दी है कि आपने अपने इम्प्रेशंस कैसे इंक्रीज करने हैं, और 1-2 दिनों के अंदर आपके रिव्यूज, आपके इम्प्रेशंस वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर चले जाएंगे. इवन कि अगर किसी के 30 या 40 है तो वो 1001K तक चले जाएंगे विद इन 1 डे. ठीक, तो वो टिप लाजमी देखिएगा. दूसरा मैंने ये बताया है कि आपने अपनी इमेज कैसे डिज़ाइन करने हैं, और तीसरी जो टिप है वो मैं बताऊंगा अगर आप लोगों के क्वेश्चंस आते हैं तो. अगर नहीं क्वेश्चंस नहीं आएंगे तो आई हैव टू पोस्टपोन दैट टिप फॉर द नेक्स्ट सेशन, बिकॉज लाइक मैं पूरे हफ्ते के बाद बड़ी मुश्किल से टाइम निकाल कर आता हूँ सिर्फ उन आप लोगों के लिए, कि आप लोग मुझसे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे. जो लोग जहाँ पर फंसे हुए हैं इमेज के अंदर, डिस्क्रिप्शन के अंदर, आपने कैटेगरी कैसे चूज करनी है, कस्टमर से बात करने में इशू आ रहा है, कोई हार्ड कस्टमर मिल गया है, आप काम टाइम पर नहीं जा रहा, आपको कोई स्किल्स नहीं आते बट यू आर अ गुड सेल्समैन, इस तरह के जो टेक्निकल क्वेश्चंस हैं आई विल लव टू आंसर देम. जो बेसिक क्वेश्चंस हैं कि ई कैसे बनानी है या आईडी कैसे बनानी है, तो वो जो दूसरे फाइबर के एक्सपर्ट्स हैं जो जो वीडियोस नॉर्मली करते हैं, ठीक है, आप उनकी वीडियोस देखें, वो मुझसे ज़्यादा बेहतर अच्छे तरीके से बताते हैं. ठीक है, कि आपने आईडी कैसे बनानी है, की कैसे बनानी है, ऑनलाइन अर्निंग कैसे करनी है, पैसे कैसे बनाने हैं, किस तरीके से कर सकते हैं, वो लोग मुझसे ये चीज़ बेहतर बता सकते हैं. सोहेल अहमद, हाउ टू कम्युनिकेट विद बायर्स, एनी स्पेसिफिक ट्रिक?
अदनान अहमद नो वे, इसका मुझे मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं, व्हाट डू यू मीन बाय नो वे। सोहेल अहमद, कम्युनिकेट विद द बायर्स एनी स्पेसिफिक ट्रिक। कम्युनिकेट विद द बायर्स, नंबर वन, आपने उसके मैसेज को देखा, फॉर एग्जांपल के लेट्स से एक कस्टमर आया, उसने डिटेल्स शेयर की और उसके बाद वो इंफॉर्मेशन, आपने मैसेज किया उसका जवाब नहीं दिया, उसको दोबारा दोबारा मैसेज करेंगे, सर आई एम वेटिंग फॉर यू टू क्वेश्चन मी और प्लीज कॉन्टेक्ट मी बैक। ठीक है, अब कस्टमर जब आपके पास आता है, उससे कम्युनिकेट करने के लिए आपने उसके ऑर्डर को क्रिटिकली समझना है और उससे वन स्टेप अप जाके उसको पिच करना है। वन स्टेप अप का मतलब यह है कि अगर कोई डेवलपमेंट या डिजाइनिंग की बात कर रहा है तो आपने उसमें कुछ एक से दो टेक्निकल वर्ड्स यूज करने हैं। ठीक है, अगर मेरे पास कोई डेजर्टेशन का कस्टमर आता है तो मैं उसको डेजर्टेशन के स्टेप्स बताऊंगा कि देयर आर फोर स्टेप्स, द प्रपोजल और द आउटलाइन और द एसपीएसएस, डाटा एनालिसिस, मेथोडोलॉजी और रेफरेंसेस और एपीए और एमएलए, टेक्निकल चीजों पे लेकर जाऊंगा। ठीक है, जब मैं टेक्निकल चीजें उसके साथ पिच करूंगा, जस्ट उसको समझाने बताने के लिए कि मैं एक्सपर्ट हूँ, आई एम द पर्सन, आई एम द एक्सपर्ट पर्सन यू आर टॉकिंग ऑन टू। ठीक है, तो वो फिर मेरी उस बात को लेगा और मुझसे ऑर्डर देने की कोशिश करेगा। ठीक है, नंबर टू, आप बात करेंगे तो उसके दिमाग के अंदर घुसना है, हमने अगले बंदे के दिमाग में घुसना है, उसके वर्ड्स देख के वो क्या चाहता है और क्यों चाहता है। लेट्स से कि लास्ट नाइट आई गॉट अ मैसेज, उसने एक आइडिया शेयर किया और आइडिया इज फंटास्टिक। ठीक है, इट्स अ मिक्सचर ऑफ एकेडमिक राइटिंग एंड कॉन्टेंट राइटिंग, और वो उसने एसईओ पर्पस के लिए करना था और चार डिफरेंट कंट्रीज में एसईओ उसकी हो जाती, एसईओ कंटेंट। तो मैंने उसके कंटेंट को डिस्कस नहीं किया, उसके आइडिया को डिस्कस किया कि तुम्हारा आइडिया बहुत ब्रिलियंट है, उसके पीछे क्यों वो आइडिया इस्तेमाल करना चाह रहा था, मैंने उसको पिच किया कि आप यूं करना चाह रहे हो और इससे ये चीज हासिल करना चाह रहे हो। मैं और साथ मैंने इमेंशन भी कर दिया कि सिर्फ राइटर होना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको ये भी पता होना चाहिए कि मेरा जो कस्टमर है उसने वो यूज कहाँ पे करना है और क्यों करना चाह रहा है, तो वो और बेटर तरीके से आपकी राइटिंग का काम कर सकता है। मैंने अपनी राइटिंग स्किल्स को पीछे नहीं किया उसके सामने। ठीक है, और जो ऑर्डर $20 में नॉर्मली एक कस्टमर देकर जाता है वो $50 में मुझे देकर गया। अदनान अहमद, इफ बायर्स अप्रोच यू एंड डिस्कस हिज ऑर्डर, नाउ यू आर नॉट श्योर अबाउट द वर्क इफ यू कैन डिलीवर और नॉट, is it a good to ask him to give you some time for initial research then come back to you for the order, why he will wait for you, how we can communicate better in this scenario, in this scenario? Okay, Adnan, jab aap apni expertise uske ke sath share karte ho aur dedication show karte ho na, abhi to be very honest maine do customers ko hold pe lagaya, jab main live aa raha tha us live se pehle main call ke upar tha customer ke sath, उसके बाद फाइबर के दो कस्टमर्स थे, मेरी सारी बात हो चुकी है उनसे और मैंने उनको ये मैसेज किया है कि आई विल, सारी कम्युनिकेशन कर ली है, सिर्फ मैंने उनको कोटेशन सेंड करनी है और मुझे ऑर्डर प्लेस कर देंगे। ठीक है, वो मुझे इसलिए वेट करेंगे क्योंकि 15 मिनट मेरी उनसे बातचीत हुई है और 15 मिनट के अंदर मैंने उनका सारा ऑर्डर समझा है, उनको बताया कि तुम्हें ये चाहिए और मैंने ये बताया कि मैं कैसे करूँगा, प्राइस की बात हो चुकी है, हर चीज हो चुकी है। ठीक है, उनको मैंने कहा है कि आई एम ऑन ट्रैवल, मैंने उनको टू बी वेरी ऑनेस्ट झूठ बोला कि आई एम ऑन ट्रैवल, आई विल सेंड यू अ बायर द प्राइस कोर्स आफ्टर 30 to 40 minutes। ठीक है, और उन्होंने कहा साउंड परफेक्ट। ठीक है, साउंड परफेक्ट का मतलब है कि दे विल वेट फॉर मी, और गोरों का और इंटरनेशनल कस्टमर का एक रूल है कि आप जो टाइम देते हो उस टाइम के ऊपर आपको लाजमी लाजमी उनको वो चीज डिलीवर करनी होती है या मैसेज करना, तो कॉल करनी होती है, वो वेट करते हैं। ठीक है, सो दे आर वेटिंग फॉर मी कि मैं अब बाय रिक्वेस्ट उनको सेंड करूंगा, सॉरी जो कोड्स है वो सेंड करूंगा और वो मुझे ऑर्डर प्लेस कर देंगे। क्यों? क्योंकि मैंने उनके साथ बात करके उनको, उनके दिमाग में घुस चुका हूं कि मैंने ऑर्डर इसको देना है, ये इंप्रेशन मैंने जमा लिया कि दिस इज द राइट पर्सन और मैंने ऑर्डर इसको देना है। अब वो किसी दूसरे बंदे से बात करेगा तो हो सकता है वो बेशक प्राइस अगर कम भी दे तो तब भी वो ऑर्डर शायद मुझे दे। क्यों? क्योंकि मैं ऑलरेडी अपना एक इंप्रेशन क्रिएट कर चुका हूँ उसके साथ कम्युनिकेट करते हुए। ठीक है, तो दूसरा आपका सवाल था कि
अगर आप ऑर्डर में श्योर नहीं है और आप डिटेल्स वगैरह नहीं, आपको थोड़ा टाइम लग रहा है रिसर्च करने में, तो उसमें मैं इस तरह करता हूँ कस्टमर के साथ कि प्लीज गिव मी अ कपल ऑफ मिनट्स टू रीड ऑल द फाइल्स। अब एक कस्टमर ने ईमेल की हुई है, 5 फाइलें हैं, उन 5 फाइल्स को रीड करना है, तो मैं वो 5 मिनट में तो कर नहीं सकता, कस्टमर को भी इस बात का पता है, तो मैं उसको टाइम ना हो या कोई कहीं पे और बिजी हूँ, किसी और कस्टमर के साथ या किसी और ऑर्डर में बिजी हूँ, तो मैं कहता हूँ कि प्लीज गिव मी अ कपल ऑफ मिनट्स सो दैट आई विल क्रिटिकली रीड ऑल द अटैचमेंट दैट यू हैव अटैच्ड एंड आई विल गेट बैक टू यू। प्लीज डू नॉट असाइन दिस ऑर्डर टू एनीबॉडी अनलेस आई विल रिप्लाई यू बिकॉज आई एम स्पेंडिंग टाइम टू रीड एंड सर्च ऑन योर टॉपिक, लुकिंग फॉरवर्ड फॉर योर पॉजिटिव रिस्पॉन्स। ये मैसेज कर देता हूँ तो अगले बंदे के जहन में होता है यार वो बंदा जो है मेरी सारी फाइलें पढ़ रहे हैं, वो हाईली इंटरेस्टेड है, ठीक है, वो आपको 15-20 मिनट के, अगर आपने 15-20 मिनट के अंदर उसको रिप्लाई नहीं किया, वो आपको रिप्लाई बैक करेगा, इनबॉक्स करेगा कि हैव यू डन विद द रीडिंग, हैव यू रीड द रिक्वायरमेंट्स, डू यू हैव एनी क्वेश्चन, ठीक है, आर यू ऑनलाइन, ठीक, तो आप अर्जेंट रिस्पॉन्स करेंगे प्लीज गिव मी अ कपल ऑफ मिनट्स, आप कोई भी फाइल खोलेंगे, एक पैराग्राफ उठा के भेज देंगे कि मैं अभी ये पढ़ रहा हूँ, इससे आगे अभी नहीं पहुंचा, ठीक है, तो वो कहेगा अच्छा हाँ ठीक है मैं अभी इसका और वेट करता हूँ, सही है। अगर तो टेक्निकल ऑर्डर है, लेट्स से कि डेवलपमेंट का या डिजाइनिंग का है, तो आप उसको कह देते हैं कि उसको ये नहीं कहते कि मैं रिसर्च कर रहा हूँ, उसे डिटेल निकलवाते हो, ठीक है, आप कम्युनिकेशन करते हो लेकिन कम्युनिकेशन का अंदाज किसी और वे में लेकर जाते हो, मतलब उस अपना टाइम गेन को किसी और चीज में लगा देते हो। एग्जाम्पल देता हूँ, जो जिनके बच्चे हैं, जिनकी शादियां हो चुकी हैं, वो इस बात को बड़ा अच्छा समझेंगे, छोटा बच्चा होता है ना तो वो वालिद के साथ बाहर जाने की जिद करता है, तो फिर क्या होता है कि जो वालिद है वो उसको किसी चीज नहीं करता है कि उसको थोड़ा सा टाइम मिल जाए और वो दूसरी चीज बिजी हो जाए, और मैं सेम यही चीज यहाँ पर अप्लाई करते हैं हम लोग कि कस्टमर से को किसी और मिनट निकाल मैसेज उसको कर देंगे कि हमें ये बताए ये बताए और साथ में यहाँ पे सर्च करनी है कोई रिसर्च स्टार्ट कर देते, ठीक है, मैं इस तरह करता हूँ कि कस्टमर को किसी और चीज में इंगेज कर देता हूँ और मैं खुद जो है उसके टॉपिक पे सर्च करना शुरू कर देता हूँ, वो आगे से जवाब देता रहता है, जब मेरी रिसर्च कंप्लीट होती है मैं उसको जवाब दे देता हूँ। सो दिस इज द ट्रिक दैट आई यूज टू डू व्हेन आई नीड सम टाइम, सम टाइम डायरेक्टली भी कह देते हैं कि आई नीड सम टाइम टू रिव्यू ऑल द डिटेल्स एंड डू सम बेसिक रिसर्च एंड आई विल गेट बैक टू यू, ठीक है, और उसको बता देते हैं कि मैं 10 मिनट में 15 मिनट में या 20 मिनट में आपको कांटेक्ट बैक करूंगा, तो हमें वही उसी टाइम के अंदर ही रिसर्च करके मतलब जवाब देना होता है, ठीक है, काफी डिटेल में सारी चीजें बता दी हैं। लास्ट ट्रिक जो है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपने वीक्स को कैसे ऊपर लेकर जाना है अगर आपके पास थोड़े ऑर्डर आ रहे हैं। आपके पास अगर 5 गीक्स हैं तो 5 गीक्स में ऑर्डर्स किसी भी गीक के ऊपर आए तो आप ये स्पेसिफिक अपने जहन में रख लें कि मैंने भी जानी है, फॉर एग्जाम्पल गीक नंबर 1, 2, 3, 4, 5 5 गीक्स आपके पास, ठीक है, आप चाहते हो कि ये वाली गीक ऊपर जानी चाहिए, बाकी गीक कस्टमर आपके पास आए तो आपने ऑर्डर एक ही गीक पे कराना है, ठीक है, आपके पास लेट्स से लोगो की है, डिजाइनिंग की है, वेब डिजाइनिंग की है, फ्रंट पेज डिजाइनिंग की है, लैंडिंग पेज डिजाइनिंग की, आप चाहते हैं कि मेरी जो गीक है वो ऊपर जाए, तो आपके पास लोगो का ऑर्डर आएगा ना, वो भी आपने इसी गीक पे प्लेस करवाना है, आपके पास वेब डिजाइनिंग का आएगा वो इस गीक पे करवाना है, आपके पास तीसरी जो थी किसी भी थर्ड आपने एक ही गीक पे करवाना है, जो भी ऑर्डर आएगा एक गीक के ऊपर ले जाए, फायदा ये होगा कि जब ज्यादा ऑर्डर आना स्टार्ट हो जाएंगे आपकी गीक जाएगी, जब आपकी एक गीक प्रमोट होगी तो अब लेट्स से कि आई गॉट 25 ऑर्डर्स जिसकी वजह से कस्टमर आ रहा है, मैं उस पर ऑर्डर नहीं प्लेस करवा रहा, मैं दूसरी गीक पे ऑर्डर प्लेस करवा रहा हूँ, तो इवेंचुअली व्हाट हैपेंड कि मेरा उनका लेवल ऊपर जाना शुरू हो गया, उनके प्राइसेस बढ़ना शुरू हो गया, उनके भी कस्टमर आना स्टार्ट हो गए। सो द बेस्ट ट्रिक, आपको एक गीक पे फोकस करना है, मुख्तलिफ ऑर्डर्स आएंगे जिस तरह मर्जी हो वो ऑर्डर्स पे प्लेस करवा दें, कस्टमर आपसे क्वेश्चन क्या करे, गीक कोई और है वो उस पे है, उसको इट डजंट मैटर, प्लीज प्लेस योर ऑर्डर, आई विल डिलीवर यू द वर्ड। कुछ खपती किस्म के कस्टमर्स होते हैं या हार्ड कस्टमर कह लें उनको, कहते हैं कि नहीं जो गीक है उसी पे ऑर्डर प्लेस करो, अदरवाइज जो दूसरे हैं उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। अदनान अहमद आपने ये ट्रिक सुनी, सोहेल आपने ये ट्रिक सुनी, हाउ डू यू लाइक ऑल द 3 टिप्स, इन 3 टिप्स में से
बेस्ट ऑफ द बेस्ट टिप आपको कौन सी लगी और क्यों लगी? फिलहाल मुझे दो विजिटर्स नजर आ रहे हैं, अदनान और सोहेल, तो आप सही क्वेश्चन देंगे। सोहेल, मैंने तीन टिप्स बताई, इनमें से आपको सबसे बेस्ट टिप कौन सी लगी? और अदनान, आपको बेस्ट टिप कौन सी लगी? It took a lot of time to respond to the question. अच्छा, जो टिप्स बताई हैं उन टिप्स पे आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है, और मेरे नेक्स्ट सेशन जो कि फ्राइडे को रात 11 बजे से 12 बजे तक होता है, उसमें आप लोगों ने बताना है कि आपने इन टिप्स पे काम किया, आपको फ़ायदा हुआ नहीं हुआ, तो उसमें क्या आपसे कमियां रही या वो क्या क्या इश्यूज आए, जो आएंगे वो इंशाल्लाह फिर आई विल डिस्कस इट। ओके, सो फॉर नाउ अल्लाह हाफिज एंड विल सी यू नेक्स्ट वीक फ्राइडे 11 PM। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।